डीपीओ अरविंद उपाध्याय का बयान, कहा सर्दी जुकाम खांसी वायरल फीवर है तो उसे छुपाना नहीं, उसकी जांच जरूरी। महिला बाल विकास विभाग के द्वारा निरंतर घर घर जाकर की जा रही समीक्षा। दतिया जिले में कोरोना संक्रमण। दतिया जिला कलेक्टर संजय कुमार के आदेश और दतिया पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौर के निर्देशन में और महिला बाल विकास विभाग अधिकारी अरविंद उपाध्याय की कार्य प्रणाली के बीच फंसकर दम तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। यही कारण है कि दतिया जिले में अब कोरोना वायरस संक्रमण निम्न स्तर पर पहुंच चुका है। आज महिला एवं बाल विकास अधिकारी अरविंद उपाध्याय के द्वारा जिले के नगर और ग्रामीण क्षेत्रों में महिला बाल विकास विभाग अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ घर घर जाकर लोगों को जागरूक किया गया। आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि महिला बाल विकास विभाग निरंतर ग्रामीण एवं नगरीय क्षेत्रों में लोगों को जागरूक करने में लगा हुआ है। डीपीओ दतिया ने कहा कि कर्मचारियों को चाहिए कि वह आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका के साथ और सौर दल के सदस्यों को लेकर क्षेत्रों में भ्रमण करे और कोरोना कर्फ्यू का जायजा ले और कोरोना संक्रमित मरीजों से मिलकर उनके स्वास्थ्य और उनकी जरूरत का ध्यान रखा जाए। इसलिए आए हैं ये सर्वे में पूछा आपको कि कोई खांसी जुकाम का मरीज तो नहीं आना पड़ता, किसी को सर दर्द, किसी को जुकाम, किसी को बुखार, किसी को उल्टी दस्त। अगर ऐसा होता है तो बता दें जिससे कि उनका आपका इलाज हो सके। आयुष्मान कार्ड 5 लाख तक का स्वास्थ्य सुविधाएं को फ्री इलाज है। और कोई दुर्घटना घटती है तो कम सरकार आपकी मदद के लिए खड़ी हुई है। इसीलिए आप कोई चीज़ छुपाएं नहीं, आप बताएं। कुछ नहीं छुपाएंगे तो हम बता देंगे। और दूसरी बात, दवाई भी आपको घर बैठे मिल जाएगी, आपको बाहर जाने की कभी भी कोई दिक्कत हो दवाई